आप सोच रहे होंगे कि ये आपको काट लेगा, लेकिन नहीं, असल में ये प्यार से टच होना बहुत पसंद करता है। जब ये आपको पहचान लेता है तो फौरन आपके पास आ जाता है, जैसे खाना मांग रहा हो। इसका नाम टूकन है और इसे हर 15 मिनट बाद कुछ न कुछ खाना चाहिए होता है। अगर टाइम पर खाना ना मिले तो ये टेंशन में डांस करना शुरू कर देता है। इसका फेवरेट फ्रूट ब्लूबेरी है और जब आप इसे देते हो तो ये बिल्कुल काम हो जाता है और आपके पास ही रहता है। ये अपने ओनर के साथ बहुत चिपकू होता है और हर जगह पीछे पीछे आता है, यहाँ तक कि बाथरूम तक भी।